আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। নাহমাদুহু নুসাল্লি আলা রাসূলিহিল করিম। সবক আব আগে বাড়তা হ্যায় ওর আজ চন্দ ওর নসিহতে চন্দ ওর লেসন্স প্র্যাকটিক্যাল লাইফ কে জো আজ হি সে আপকো অ্যাপ্লাই করনা হ্যায় আপনি জিন্দেগি মে। ওর আজ হাম বাত করেঙ্গে আপনে ঘর মে ক্যাসে রহনা চাহিয়ে, ভেরি ইম্পর্টেন্ট লেসন। ঘর মে ক্যাসে রহনা চাহিয়ে স্যার, ঘর মে তো জেসে রহতে হ্যায় ওয়েসে না, কুছ আদাব হ্যায় জো হাম কুরআন সে সীখ সকতে হ্যায় ওর সুন্নতো সে সীখ সকতে হ্যায়। চলিয়ে চন্দ চিজে দেখতে হ্যায় পহলে। আব আপ বড়ে হো গয়ে হ্যায়, সূরা নূর সূরত নম্বর 24 কি কুছ আয়াতে হ্যায়, উসমে এক বড়ি জামে আয়াত হ্যায়। আজ শাম কো ঘর জাকে সূরা নূর কো পুরি পড় লেনা। আয়াত কা খুলাসা মে আপকে সামনে কর দেতা হুঁ কে জব তুমারে বচ্চে বড়ে হো জায়ে, ইয়ানি আপ লোগ আপনে মা বাপ কে কমরে মে দাখিল হোনে সে পহলে ঠোক কর ইজাজত লে লি জায়ে। আসসালামু আলাইকুম আম্মা, ক্যান আই কাম ইন? এসা শায়দ হাম করতে নেই হ্যায়, ক্যুঁ ক্যা হোতা হ্যায় কে প্যারেন্টস কবি প্রাইভেট মোমেন্টস মে হোতে হ্যায়, ইন্টিমেট মোমেন্টস মে হোতে হ্যায়, কপড়ে বদল রে হোতে হ্যায়, সোয়ে হুয়ে রহতে হ্যায়, কিস হাল মে কপড়া উপর নিচে আগে পিছে হো জায়ে। ইসলিয়ে সূরা নূর কে অন্দর আল্লাহ তাআলা নে স্ট্রিক্টলি ফরমা দিয়া বচ্চো কো, ওয়েন ইউ কাম অফ ইয়োর এজ, জব আপ বালিগ হো জায়ে, মতলব 11-12 সাল সে উপর হো জায়ে, আপ তো 13-15-16-18 টিনেজার্স, ইউ হ্যাভ টু টেক পারমিশন, হমেশা আপ নক করকে যাওগে। লেকিন জব যানি আপকে ঘর মে আপকে ছোটে ভাই ইয়া ছোটি বহন আগর বলাগত কি উমর সে ছোটে হ্যায় তো ভি কম সে কম 3 ওয়াক্ত এসে হ্যায় জব ইনহে পারমিশন লেকর অন্দর জানা চাহিয়ে, এক ইশা কে বাদ, এক ফজর কে পহলে অর এক দুপহর কে বাদ। ইয়ে 3 ওয়াক্ত হোতা হ্যায় আদমি কা আরাম করনে কা, উসকে লিবাস ইধর উধর হো সকতা হ্যায় অর বচ্চে আগর আ জাতে কমরে মে তো ইট ইজ এম্বারেসিং, ভেরি এম্বারেসিং। তো ইয়ে আদতে আপকো ভি বানানি অর আপনে ছোটে ভাই বহন হ্যায় না উনকো ভি সিখানা হ্যায় প্যার সে, হ্যাঁ থপ্পড় মার কে মত সিখানা। মেরে এক দোস্ত কে ওয়া মে খানা খানে গিয়া থা, ইত্তেফাক সে ঘর ইতনা বড়া নাই থা তো হাম বেডরুম মে বেঠে থে খানা খানে কে লিয়ে, তো উসকা ছোটা সা বচ্চা তকরিবন আপ সমঝ লিজিয়ে 6-7 সাল কা, আব ও খানা সার্ভ কর রহা হ্যায় হাম দোনো কো। পহলে দরওয়াজা ঠোকতে টক টক টক, আব্বা ক্যান আই কাম ইন? আব্বা বলতে আজা বেটা, তো ট্রে লেকর আয়া পানি লেকর। উসকে বাদ ফির সে দরওয়াজা ঠোকা, আব্বা ক্যান আই কাম ইন? ফির ও প্লেটস লেকর আয়া। এসা করতে করতে 8-10 দফা আয়া অর হমেশা উসনে ইজাজত চাই। মে ভি সোচনে লগা কি বার বার ক্যা পুছতা ইয়ে বচ্চা, তো মানে পুছা ভাই ইয়ে ক্যুঁ এসা হ্যায় বচ্চা, ইতনি ছোটি উমর মে জব ভি কমরে মে আ রহা তো এসা ইজাজত লে রহা হ্যায়। কহতা নিসার ভাই ইয়ে হ্যায় না হামারা বেডরুম হ্যায় না, তো হমনে উসকো সিখায়া হ্যায় কি জব ভি বেডরুম মে দাখিল হোনা মম্মি ড্যাডি কে তো দরওয়াজা ঠুকনে কা আব্বা ক্যান আই কাম ইন, ইজাজত লেকর আনা চাহিয়ে। আবি ছোটি 6 সাল কি উমর মে উসকো আদত বন গই, ইয়াহ তক কি মেহমান খানা খা রহা হ্যায় তো ভি বিচারা আ রহা ইস তরহ সে। আই ওয়াজ ভেরি ইম্প্রেসড, মে আল্লাহ ব্লেস হিম, আমিন। আমি নেই বলে দ্যাটস গুড, মাশাআল্লাহ। তো ইস তরহ সে ইয়ে আদত হোনা জরুরি হ্যায়। উসকে আলাওয়া চন্দ চিজে হাম অর দেখ লেতে হ্যায় ঘরো কে অন্দর কিস তরহ সে রহনা চাহিয়ে। জব আপ ঘর মে দাখিল হো, ইয়ে ভি কুরআন কা সবক হ্যায়, তো সবসে পহলে আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহ, ঘর ওয়ালো কো সালাম কিয়া করো। আদত বহুত কম হ্যায়, হাম খালি বড়ো কো সালাম করতে, টিচার বড়ি হ্যায় ইয়া মৌলানা সাহেব হ্যায় তো হামারা সালাম ভি থোড়া সা রিস্ট্রিক্টেড হো জাতা হ্যায়, সিলেক্টেড লোগো কে লিয়ে সালাম হোতা হ্যায়, লেকিন মা বাপ কো ভি সালাম করনা চাহিয়ে। সাহাবা কিরাম কি আদত সালাম কে বারে মে কেসি থি, জব দো সাহাবি চলতে থে অর আগর রাস্তে মে খম্বা আ গয়া ইয়া পেড় আ গয়া, এক ইধর সে গয়া এক উধর সে গয়া, তো জব মিলে ফির সালাম কিয়া, ইয়ানি ইতনা সালাম হোনা চাহিয়ে। তো মা বাপ কো ভি ঘর মে দাখিল হোনে কে সাথ সালাম করো, ইয়ানি ঘর ওয়ালো কো সালাম কিয়া করো, ইয়ে ভি এক আচ্ছি আদত হ্যায়। ঘর মে ঘর সে নিকলো তো বতা কর যায়া করো কহাঁ যা রহে হ্যায়। আব ক্যা হোতা হ্যায় ঘর মে রহ কর আপ বহুত সারি চিজে সিখ সকতে হো, পতা হ্যায় হাও? বাই হেল্পিং ইয়োর প্যারেন্টস, আপনে মা বাপ কো হেল্প করকে, আপকো খানা পকানে তো আতা নেই, আপকো বর্তন ধোনে তো আতে নেই, আপ কেসে মা বাপকে হেল্প কর সকতে হো বতাতা হুঁ, বহুত সারে তরিকে হ্যায়। আপকো ওয়াশিং মেশিন চালানা সিখ জানা চাহিয়ে, আবি আপ 15-16-17-18 সাল কে হ্যায়, আপকো কম্পিউটার চালানা আতা হ্যায়, আপকো ইন্টারনেট আতা হ্যায়, আপকো ওয়াশিং মেশিন চালানা কিউ নেই আতা? ওভেন ঘর পে হ্যায় তো ওভেন ভি চালানা সিখ লেনা চাহিয়ে, কিউঁ? কবি আপ দুপহর কো ঘর পে আয়ে মম্মি হ্যায় নেই বাহার গে নানি কে পাস, তো আপ কে ঠান্ডা খানা খাওগে, থোড়া সিখ যাও? কবি মা বিমার হ্যায় অর বিস্তর পে হ্যায় অর ঘর মে অর কোই নেই হ্যায়, তো আপনি মা কো ক্যা ঠান্ডা খানা খিলাওগে? আপ গরম খানা খিলাওগে না, তো আপনে হাতো সে, তো ইয়ে ছোটে ছোটে কাম কর লেনে চাহিয়ে।
اسی طریقے سے واشنگ مشین بھی چلانا سیکھ جاؤ, ڈیفیکلٹ مشین تھوڑی ہے. چھوٹے چھوٹے بچے 14-15-16-17 سال کے بچے موٹر سائیکل چلاتے ہیں. کیوں سر؟ ہم کو شوق ہے نا گاڑی کا, اس لیے. تو میں نے کہا بھائی واشنگ مشین چلانا آتا ہے, ممی کر لیتی ہے نا, کام والی کر لیتی ہے نا. اچھا یہاں پہ آپ کو پیشن کیوں نہیں ہے؟ گھر کے کام میں تعاون کرنا, ہیلپ کرنا, کوآپریٹ کرنا. قرآن کہتا ہے وہ تعاونوا علی البر والتقوی, بر اور تقوی کے کام میں ایک دوسرے کی مدد کرو, یعنی اچھے کاموں میں. اور جب ماں آپ کا گھر چلاتی ہے تو ایک اچھا کام ہے, تو اس میں ماں باپ کو ہیلپ کرتے رہنا چاہیے. یو شوڈ ہیلپ یور پیرنٹس. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نبی تھے, ہی واز اے لیڈر, امت کے لیڈر تھے, گھر کے لیڈر تھے, نبی ہیں, پھر بھی اپنے گھر کے کاموں میں ہاتھ بٹاتے تھے. کوئی چھوٹی بات تھوڑی ہے. آج آپ جاتے ہو کھانا کھانے کے لیے تو ہاتھ دھو کر بیٹھ جاتے ہو ٹیبل پہ, ممی یہ لی کھانا لاؤ. ارے بھائی کم سے کم پلیٹ لے لو, کم سے کم دسترخوان بچھاؤ, یا کم سے کم پانی تو لے کر بیٹھو. لیکن ہوتا کیا ہے, کھانا فٹافٹ کھایا اٹھ کے بھاگے, کم سے کم اپنی پلیٹ اٹھا کر دھونے کو رکھ دو. زیادہ کچھ کام تو ہے نہیں کہ بھائی ہم آپ کو کھانا پکانا کہہ رہے ہیں. نو, چھوٹے چھوٹے کام کر لینے چاہیے. یہ چھوٹے چھوٹے کام آپ کرو گے نا تو یہ آپ کی پرسنالٹی کا ایک حصہ بن جائے گا. جب آپ بڑے ہو گئے, آپ کی شادی ہوگی, آپ کی بیوی آئے گی, آپ کے بچے آئیں گے اور یہ آپ کو دیکھیں گے ایسی ہیبٹس, تو آپ کو بھی یہ لوگ ہیلپ کریں گے. اور آپ آفس میں کام کرنے جائے گے, وہاں بھی اپنا چھوٹا چھوٹا کام خود کر لو گے. تو گھر کا کام چھوٹا چھوٹا, اس سے پرسنالٹی اسٹرانگ ہوتی ہے. ایک اور کام بتاتا ہوں, آپ کا وارڈروب. کپڑ کھولی آج اور دیکھیے کپڑے کیسے پڑے ہیں, اچھی طرح سے ہینگر پہ لٹکے ہوئے ہیں, گھڑی کر کر فرسٹ کلاس. لیکن وہ تو آپ کی ماں نے رکھا ہے, آپ نے تو رکھا نہیں ہے. میری ممی کر لیتی ہے. ارے بھائی ممی کر لیتی ہے تو آپ کب کرو گے؟ اب تو 17-18 سال کے ہو گئے, اب آپ انجینئر اور ڈاکٹر بننے کا خواب دیکھ رہے ہو, اب آپ اپنے کپڑے کی گھڑی نہیں کر سکتے ہو, کپڑے کی استری نہیں کر سکتے ہو, تو پھر کیا فائدہ ڈاکٹر انجینئر بن کے کریں گے کیا؟ نرس پہ ڈیپینڈ رہو گے کہ سوئی کو دھو دو, انجیکشن تیار کرو, وارڈ بوائے کے چکر میں رہو گے. نہیں, بیسکس کام, بنیادی کام خود کر لینا چاہیے. ایک بچہ میں نے دیکھا ہماری بورڈنگ اسکول میں, اور بڑا اسمارٹ, سویرے فٹافٹ اٹھ جاتا تھا کیونکہ باتھ روم کی لائن لگتی تھی نا, بچے ہوتے تھے 40 اور باتھ روم ہوتے تھے 5-6, تو جو جلدی اٹھتا تھا اس کا نمبر جلدی لگتا تھا. باقی کے لوگوں کو اٹھنے سے پہلے یہ اٹھ جاتا تھا, اٹھ کر اپنے کپڑے کی بھی استری کرتا تھا, اپنے بٹن سیتا تھا, اپنے بوٹ بھی پالش کرتا تھا. اور میں کلاس میں دیکھتا تھا کہ سب بچوں میں اس کے جوتے چمک رہے ہیں, اس کے کپڑے کی استری فرسٹ کلاس, باقی لوگ ایسے ہی پہن لیتے تھے اس کے دھوئے ہوا شرٹ, کیونکہ ہمارا وائٹ شرٹ وائٹ پینٹ تھا یونیفارم. اگر دو شخص وائٹ شرٹ وائٹ پینٹ پہنیں گے تو ظاہر سی بات ہے معلوم پڑے گا نا کس کا زیادہ صاف ہے. اب وہ دھو کر برش مار کر اچھی طرح سے استری کر کے پہنتا تھا اور سویرے 45 منٹس میں یہ ریڈی ہو جاتا تھا, ایک دم ٹپ ٹاپ پرسنالٹی, تیل ویل لگا کر ایک دم ریڈی ہو جاتا تھا, 8 بجے اسکول جانے کے لیے تیار. دس از کال سیلف مینجمنٹ, سیلف مینجمنٹ. اب وہ بچہ پیسے والا تھا, غریب تھا, یہ امپورٹنٹ نہیں جاننا ہمارے لیے. ہمارے لیے جاننا یہ امپورٹنٹ ہے کہ کیا ہم اپنی چیزوں کا خیال رکھ سکتے ہیں. اب آپ 18 سال کے ہو گئے, 16 سال کے ہو گئے ہو, آپ کا سینئر کے جی سے لے کر اب تک کے ریزلٹس, مارک شیٹس, کیا آپ نے سنبھال کے رکھے ہیں کہ آپ کی ممی نے سنبھال کے رکھے ہیں؟ ٹھیک ہے بچپن میں ماں نے سنبھال کے رکھا, لیکن اب کہاں ہے؟ چھوٹا سا کام ہے نا, لیکن ریزلٹس کبھی کبھی بہت امپورٹنٹ ہوتے ہیں. جب آپ نوکری کو جاؤ گے, کبھی فورن جاب کے لیے اپلائی کریں گے, وہ بتائیں گے بھائی آپ کا اسکول کا ریکارڈ سکھائیے ذرا, وہ مجھے تو پتا نہیں کہاں ردی میں چلا گیا. کیئر لیس پرسنالٹی, ریجیکٹنگ. چاہے کوئی باپ اپنی بیٹی کو آپ کے نکاح میں دے گا یا کوئی باس آپ کو جاب پہ رکھے گا, ہر شخص یہ دیکھنا چاہتا ہے کہ آپ سیلف مینجمنٹ میں کتنے ہوشیار ہیں. اگر آپ اپنے آپ کو مینیج نہیں کر پاؤ گے ہماری آفس کیسے مینیج کریں گے؟ اگر آپ اپنا چھوٹا چھوٹا کام نہیں کر پاؤ گے تو ہماری بیٹی کو تو غلام بنا کے رکھو گے. آدمی سوچتا ہے نا کہ یہ کتنا اپنا کام کر سکتا ہے. یہاں تک کہ اگر آپ کے پاس گاڑی بھی آ جائے نا ان شاء اللہ تو ٹھیک ہے, پیسہ دے کر آپ اپنی گاڑی دھلوا لیتے ہیں, لیکن اتنا تو ہونا چاہیے کہ آپ کو آنا بھی تو چاہیے. کبھی ٹائر پنکچر ہو گیا تو آپ محتاج کسی میکینک کے, ٹائر تو بدل سکتا ہے. تو یو ہیو ٹو لرن سیلف مینجمنٹ. اپنی گاڑی نہیں سنبھال پائیں گے, زندگی کیسے سنبھالو گے؟ اسی طریقے سے اپنا بک شیلف, آپ کا جو بک شیلف ہے اس کو آپ کتنا خوبصورت بنا سکتے ہو. کوئی آپ کو گریڈنگ نہیں کرے گا, کوئی آپ کو آ کر مارکس نہیں دے گا, ارے واہ اس کو ایوارڈ ملا, ٹرافی, میڈل, اس کا وارڈروب, اس کا بک شیلف سب سے خوبصورت ہے, ویل مینٹین, کوئی نہیں دے گا, لیکن وہ آپ کی پرسنالٹی میں ریفلیکٹ ہوگا.
दो कैंडिडेट एग्जीक्यूटिव की जॉब के लिए अप्लाई किए हुए थे। चार पांच साल के बाद आप लोगों में से बहुत सारे लोग जॉब के लिए चले जाओगे, तो यहाँ पे अप्लाई किए हुए थे दो जन्ने। अब दोनों के सीवी बड़े इम्प्रेसिव, पढ़ने में होशियार, मार्क्स अच्छे हैं, तजुर्बा भी है और बात करने में भी अच्छे हैं। अब कैसे दोनों में से एक जन को सिलेक्ट किया जाए? पोस्ट एक है, कैंडिडेट्स दो है, तो मैनेजर और सेठ के बीच में मशवरा हुआ। मैनेजर कहता है कि सर मेरे पास एक आइडिया है, दोनों को एक एक शेल्फ दे दो, ये जो है ना एग्जीक्यूटिव के दो कैबिन, उनको बोलो साफ सुथरा करके दिखाओ, ऑर्गेनाइज करके दिखाओ। अब दोनों को कहा गया ये कैबिन आपकी, ये कैबिन आपकी, पेपर पड़े हुए हैं, फाइल पड़ी हुई है, इलेक्ट्रिक के बिल पड़े हुए हैं, आपके पास पौना घंटा है, आप अपनी ऑफिस कैबिन को वेल ऑर्गेनाइज करके आप रिपोर्ट करें, हम देखेंगे। एक बच्चे ने टेबल इतना साफ सुथरा करके 20-25 मिनट में वो रेडी हो गया, और दूसरा पौने घंटे के बाद भी लगा हुआ है, लगा हुआ है। क्यों? दोनों पढ़े लिखे थे, दोनों की इंग्लिश बड़ी अच्छी थी, लेकिन सेल्फ मैनेजमेंट और ऑर्गेनाइजिंग में एक पुअर था और एक ब्रिलियंट था। कहने की ज़रूरत है किसे जॉब मिली? सीधी सी बात है, इट लुक्स वेरी इम्प्रेसिव कि अगर आप देखो किसी को, आपका दोस्त हो कोई यहाँ पे और आपका दोस्त आपको देखे कि क्या वेल ऑर्गेनाइज्ड है, तो ये आपकी पर्सनालिटी का हिस्सा बन जाता है। अब हमारे यहाँ तो होता ही है कि कभी कभी हमारी माँ हमको बताती है इसके साथ ये पहन, इसके साथ ये पहन, यानी हम इस लायक भी नहीं होते कि कौन सा शर्ट किसके साथ मैच करे, कुछ भी पहन के चले जाते हैं। वो तो कोई कहता है कि तूने सर पे तेल नहीं डाला, तब पता चलता है कि तेल डालना था, यानी आज भी माँ पीछे पड़ती है, बेटा तेल डाला, चलो उठो उठो, ब्रश करके सो जाओ रात को। यानी इतनी सारी छोटी छोटी चीज़ें जो 18-19 साल की उम्र में हमको कर लेना चाहिए, उसमें भी अगर हमारी माँ हमारे पीछे पीछे पड़ेंगी, यू शुड बी ऑर्गेनाइज योर सेल्फ। और इस सबक के बाद अपना वार्डरोब खोलो और देखो कपड़े कैसे हैं, अच्छे हैं, मम्मी ने रखे, लेकिन अगर मम्मी ने नहीं रखे तो खुद रखो। बाहर देखिए कपड़े सूख गए, सारे कपड़ों की घड़ी कर दो ना, बहन भी दुआ देगी कि चलो आज भाई ने काम कर दिया, थोड़ा सा आराम मिल गया। गुनाह थोड़ी है जब मैंने बता दिया हमारे प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद ये सब घर के छोटे मोटे काम कर लेते थे, लेकिन आज पता है हम लोग क्यों नहीं करते? इसलिए कि हमारे यहाँ एक कहावत है, मूंछ ऊँची रखनी चाहिए। मूंछ ऊँची रखनी चाहिए का मतलब घर का काम औरतें ही करते हैं, हम नहीं करते, ये कहावत है, मूंछ ऊँची हो जानी चाहिए। ज़रा किसी को घर का काम करते हुए देखा, अरे इसकी तो मूंछ नीची हो गई, क्यों? ये घर का काम कर रहा है। ये होगा दूसरी तहजीबों में, दूसरे कल्चर में ये सोच होगी, लेकिन हमारे यहाँ जब हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने काम किया घर का और करते थे और इसमें कोई शर्मिंदगी की नहीं थी, तो हमारे लिए मूंछ ऊँची नीची होने का कोई इंपॉर्टेंस नहीं है, हम खुद अपना काम करते हैं। मैंने आपसे कहा ना अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपना फटा हुआ जूता भी कभी कभी सी लेते थे। उस ज़माने में कपड़े की इस्त्री तो होती नहीं थी, लेकिन आज हमारे कामों में कितना काम होता है जो हम खुद कर सकते हैं, कपड़े की इस्त्री करना, बुक्स लगा देना। वरना कभी कभी क्या होता है पता है, सवेरे 7 बजे स्कूल होती है, 6:30 बजे निकलते हैं और 6:20 को हम तलाश करते हैं, मम्मी मेरी हिस्ट्री बुक कहाँ है, कहाँ रखी कहाँ रखी। अब मम्मी को क्या मालूम कौन सी किताब ले जानी है टाइम टेबल में, अब उसने नीचे रखी तो तुम ढूंढ रहे हो ऊपर, तो क्योंकि आपकी मम्मी को पता नहीं है, आप टोटली अपने मम्मी पर डिपेंड हो गए। छोटी छोटी चीज़ है, इमरजेंसी में आपको काम आ जाएगी। कभी कभी ऐसा होता है, एक लड़का था 10th स्टैंडर्ड की एग्ज़ाम दे रहा है, 10th स्टैंडर्ड की, और उसका एग्जामिनेशन की जो स्लिप है अब उसने रखी वहीं पे टेबल पे आकर, अब मम्मी ने आई उठाई और रख दी अंदर। उस मम्मी बिचारी पढ़ी लिखी तो थी नहीं, ये हमारे ज़माने की बात है। अब बिचारी उसको क्या मालूम कि ये इतना बड़ा इंपॉर्टेंट पेपर है, इसके बिना तो बच्चे को एग्ज़ाम में बैठने ही नहीं देंगे। अब सवेरे स्कूल जाने के टाइम पे तैयार हो गया और एग्जामिनेशन की एंट्री टिकट ढूंढ रहा है और मिली नहीं रही उसको, मम्मी किधर है? मम्मी को भी क्या मालूम कौन सा पेपर था, अरे मम्मी इधर पढ़ा था, इधर तो बहुत सारे पेपर पड़े थे। तलाश किया मिला और भागा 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 एन मौके पर एग्ज़ाम में पहुंचा। यानी कितना परेशान हो गया, एक तो SSC की एग्ज़ाम का प्रेशर कितना होता है, ग्रेड्स लाने के और उसमें फिर लैक ऑफ सेल्फ ऑर्गेनाइजिंग की कमी थी। छोटी सी चीज़ है, क्या फ़ायदा तुम्हारा 90 मार्क्स आने में, क्या फ़ायदा तुम्हारे सारे सब्जेक्ट्स में ए ग्रेड लाने में, जब तुम अपना घर मैनेज नहीं कर पाते हो। जब आपकी शादी होगी ना या होने वाली होगी तो रिश्ते आएंगे ना, तो आपका होने वाला ससुर है ना, ये नहीं कहेगा बेटा तुम्हारा 10th स्टैंडर्ड का रिजल्ट दिखाओ मुझे। मैंने आज तक किसी ससुर को नहीं देखा है कि उसने अपने होने वाले दामाद से कहा हो कि बेटा तुम्हारा रिजल्ट दिखाओ 10th स्टैंडर्ड का, 7th स्टैंडर्ड का, देखूँ तो तुम पढ़ने में कितने होशियार थे। कभी नहीं देखा, वो देखेगा कि आप हो कैसे बातचीत में, इसमें अंदाज़ा आ जाता है।
और जब घर देखने आता है ना, इसीलिए तो घर देखने आते हैं, हमारी बेटी जहाँ रहेगी वो घर कैसा है, साफ सुथरा है कि नहीं है। योर हाउस रिफ्लेक्ट्स योर पर्सनैलिटी। बताए आपको, आपके घर की पर्सनैलिटी, आपकी फैमिली की पर्सनैलिटी आपका घर रिफ्लेक्ट करता है, और आपकी अपनी पर्सनैलिटी आपका वार्डरोब, आपका बुकशेल्फ, आपकी मोटरसाइकिल, जो चीज़ आपकी है उसको आप कैसे मेंटेन करते हो वो रिफ्लेक्ट करती है। आप ग्रेडिंग हो जाता है, कोई रिजल्ट देता नहीं है, लेकिन दिल में सब समझते हैं कि केयरलेस है, और कैसा लगेगा अगर पता चल जाए आपको तो। यू अंडरस्टूड द इम्पोर्टेंस, छोटी सी चीज़ है ना, लेकिन पर्सनल लाइफ में ये बहुत बड़ा मकाम रखती है। जो शख्स अपने आप को ऑर्गेनाइज करता है ना, वो शख्स आगे चलकर बड़ा बिजनेस भी ऑर्गेनाइज कर लेता है। 350 आदमी आपके नीचे काम करेंगे, आप अपना टेबल ठीक नहीं कर सकते हो, आप स्टाफ से क्या उम्मीद रखेंगे, क्या काम करेगा वो, उसका भी टेबल गंदा होगा, आपका भी टेबल गंदा है, क्या फर्क पड़ता है। आपकी भी गाड़ी गंदी है, सेठ की भी गाड़ी गंदी है, यानी यू आर टोटली डिसऑर्गेनाइज। इसलिए आपके हाथ के नीचे 350 क्या 3.5 आदमी भी काम करेंगे ना, यू विल नॉट बी एबल टू कंट्रोल। बस आपको यही शिकायत रहेगी, आजकल जूनियर्स मानते नहीं बात, आजकल के जो एम्प्लॉयज है वो लोग रिस्पेक्ट नहीं करते हैं, लेकिन आपको नहीं पता है कि आपने सीखे नहीं वो कमालात, वो स्किल्स जो आपको एक अच्छा बॉस बना सकता है। जब तक आप अपनी लाइफ को कंट्रोल नहीं करोगे, अपनी आदतों को, अपने शौक को, अपना मैनेजमेंट को, तब तक आप इस काबिल नहीं हो सकते कि आप किसी की ऑफिस या अपने अब्बा का बिजनेस या अपना खुद का बिजनेस संभाल सको। अगर अब्बा ने आपको पैसा दिया तो भी उड़ जाएगा, अकाउंट्स करना आता है उसमें तो अच्छे मार्क्स मिले, लेकिन पर्सनल लाइफ में आपकी फाइल कहाँ पड़ी है, आपके बिल्स कहाँ पड़े हैं, आपकी चेकबुक कहाँ है, रोज़ तलाश करते रहेंगे, तो आपकी तो ज़िंदगी ऐसी गुजर जाएगी, और आप सोचेंगे कि पैसा कम था इसलिए बिजनेस में लॉस हुआ, आप सोचेंगे आदमी अच्छे नहीं मिलते इसलिए बिजनेस में लॉस हुआ, यानी आप अपने आप को ब्लेम करोगे नहीं, इसलिए कि बेचारे आपको पता ही नहीं है कि आपके अंदर कमी थी सेल्फ ऑर्गेनाइज करने की। आप घोड़े पे बैठो, लगाम होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए घोड़े पे, कि ऐसे ही घोड़ा चलेगा, ऐसे चल सकता है, लेकिन जहाँ वो ले जाएगा वहाँ आपको जाना पड़ेगा। आप गाड़ी चला सकते हो बगैर स्टीयरिंग के, कंट्रोल करनी पड़ती है ना, तो उसी तरीके से आपकी लाइफ को भी कंट्रोल करना पड़ता है, मैनेज करना पड़ता है। और आपकी लाइफ में मैनेजमेंट वो सारी चीज़ें आ गई, टाइम पे नहाने का, टाइम पे गुसल करने का, टाइम पे तैयार होने का, अपने कपड़े इस्त्री कर लो, छोटी छोटी चीज़ें खुद करो, देखो ज़्यादा वक्त नहीं जाएगा। आप अगर अपना सेल्फ मैनेजमेंट करते हो ना, रोज़ाना ज़्यादा से ज़्यादा आधा घंटा या पौना घंटा ही लगेगा। वो आधा घंटा पौना घंटा जब आप बॉडी बिल्डिंग करते हो तो कैसे बन जाते हैं, सीना वीना तान के, है ना भाई, भाई एकदम भाई दिखते हो आप। वही पौना घंटा आप जिम में लगाओ, कोई बात नहीं, अच्छी चीज़ है सेहत के लिए, और एक पौना घंटा आप सेल्फ मैनेजमेंट पे लगाओ, हैबिट्स, कपड़े बराबर रखना, खुद अपने कपड़े इस्त्री करना, नौकर हो घर में तो भी खुद काम करो, भले 25 नौकर है, अपना काम खुद करने का छोटा छोटा। तो क्या होगा, कल उठ के नौकर नहीं है, गरीब हो गया, अल्लाह ने आजमा दिया, तो आप क्या करेंगे, नाशुक्री करोगे, तो आदमी फ्रस्ट्रेट हो जाते, आदमी डिप्रेस हो जाते, इसीलिए हो जाते कि दे आर नॉट ऑर्गेनाइज्ड। हमारा एक दोस्त था, उसका बिजनेस में बहुत बड़ा लॉस हो चुका था, परेशान था बेचारा, परेशान, सारे पैसे खत्म हो गए। एक दफ़ा उसके अब्बा आए और कहा, बेटा क्या हो गया, इतना नर्वस क्यों हो गया, चल उठ, तुझको सब सिखाया हूँ ना मैंने, चल फिर से काम पे लग जा, कोई बात नहीं। और 3 साल में उसने फिर से अपना धंधा जमा दिया, कैसे, इसलिए कि उसको अपना सेल्फ ऑर्गेनाइजिंग आता था। यहाँ तो अगर मैं आपको पूरा डिपार्टमेंटल स्टोर नौकरों के साथ माल के साथ कैशबॉक की चाबी दे दूं, शटर की, के भाई सुपरमार्केट आपका, अगर आपको सेल्फ ऑर्गेनाइजिंग नहीं आता है तो आप धंधा नहीं चला पाओगे। कभी कभी तो ऐसा होता है, मैंने देखा हूँ बड़ी बड़ी ऑफिस में, झाड़ू वाला नहीं आया, सेठ आ गए, झाड़ू वाला बीमार है, और कोई VIP आने वाला है तो सेठ खुद साफ कर डालते, मोहताज नहीं है झाड़ू वाले के, नहीं आएगा मैं खुद साफ कर लूँगा, खुद चाय बना दिए, फ्रूट्स बिस्किट्स लाकर रख दिए, अब मेहमान आया तो तैयार, आइए बैठिए, और किसी को पता ही नहीं कि सर खुद अपना काम कर लिए। बाकी का स्टाफ आया थोड़ा लेट, देखा तो ऑफिस एकदम चकाचक, लेकिन झाड़ू वाला तो आया नहीं। मेहमान के जाने के बाद सेठ कहते हैं कि मैंने कर दिया। अरे जब मैं आप लोगों को मैनेज कर सकता हूँ 40 आदमी को, तो क्या मैं अपना काम मैनेज नहीं कर सकता हूँ? मैसेज क्या गया, द बॉस इज बॉस। तो दैट्स इट। आप लोगों को भी अपने जिंदगी को अपने कंट्रोल में लेने के लिए जो सबक मैंने आपको सिखाया है, सेल्फ कंट्रोल, सेल्फ मैनेजमेंट, अपना ख्याल खुद करो, छोटी छोटी चीज़ें, 25-30 चीज़ों की लिस्ट बनाओ, ये काम मुझे अपना करना ही है, और आप देखते जाइए, आपकी पर्सनैलिटी कैसे खिलती है।
दिस इज कॉल्ड पर्सनैलिटी डेवलपमेंट. एक्चुअली पर्सनैलिटी डेवलपमेंट का ये मतलब नहीं कि आप पाउडर लिपस्टिक लगाओ, खूबसूरत दिखो, अच्छे कपड़े पहनो ब्रांडेड और लोगों में पन ठन के घुमा करो. ये पर्सनैलिटी नहीं होती है. पर्सनैलिटी होती है व्हाट यू आर इनसाइड, जैसे कि मैंने पिछले सबक में भी कहा और इस सबक में भी कहकर आज का सबक हम यहाँ पूरा करते हैं इस दुआ के साथ कि अल्लाह ताला हमने इन सबक में जो कुछ सीखा, सुना, कहा, अल्लाह ताला उसे कबूल करे और अल्लाह ताला हमें कहने सुनने से ज़्यादा अमल करने की तौफीक अता फरमाए. जज़ाकल्लाह व खैरन. अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू.